सो हेलो गाइज, मेरा बेबी में थोड़ा कुछ काम चल रहा था तो हर्षु के पास आया। ये हर्षु, कीप सपोर्टिंग। और ये ब्रेकर का 390 है गाइज। ब्रेकर का गाड़ी यहाँ सब लोग मैं डीएम कर रहा था ना कि 390 कहाँ देख लो, यहीं पे 390 आज लेके जाएंगे इसको। ये रहा, कंप्लीट हो रहा है, इंजन बंद आ रहा है। वो वाला इंजन है ना, ये नया इंजन लग रहा है। ये पुराना इंजन था गाइज और वो नया है। अच्छी हो अब चलो तो गाइज यहाँ से निकल रहे हैं ना, जा रहे हैं हम जेएसआर और जीकेटी के पास। चल तो जल गया, पूरा क्लच प्लेट जल गया, पूरा क्लच प्लेट जल गया, नहीं उठ रहा, नहीं उठ रहा। थाना जा रहा, देखो सामने मारेंगे, सामने मारेंगे, मजाक नहीं। थाना जा रहा तो क्या हुआ, सामने मारेंगे। तो गाइस कुछ व्हीली चल रहा है रिंग रोड में। कैसा था 90? चलो चलते हैं। चलना नहीं, प्यारे से इसको बैठा के, इसका फट्टा बहुत है। चल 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 चलना दीपक। गाइस ब्रेकर नहीं, BKBL। हाँ चलना। अब क्या इशू आ गया गाइस, एक मिनट। नहीं अकेले नहीं जाएंगे, अकेले नहीं। अरे यार चलो ना, कर लेगा, बात मानो ना। बाग यार, ये चीज अच्छा नहीं लगता। अबे 3 आदमी है, कर लेगा बे, चल ना। अरे चलो ना, कर लेगा। भाग यार। गाइस देख रहे हो ब्रेकर कैसे कर रहा है, वहाँ जेकेटी के लोग इंतजार कर रहा है डैम में, और यहाँ पे अलग ही इसका नौटंकी है। कोई नहीं, तब तक जा रहे गाइस, व्हीली मारते हैं। तब तक व्हीली मारते गाइस, व्हीली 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 करो ना जल्दी से, जा रहे, 1-2 और मारेंगे। हर्षु क्लच प्लेटवा मंगवा लेना, जल गया। क्लच प्लेट जला हुआ है इसलिए पॉप नहीं हो रहा अच्छा से, बट हम भी ठीक है गाइस। ब्लैक बुल ऐसे ही नहीं बोलते हैं।
सेकेंड से थर्ड ईयर गाइस शिफ्ट तो हुआ है। परफेक्ट व्हीली। कैसा मजा दिया? कैसा मजा दिया? अबे गाड़ी देख के कर रहे थे, उल्टा साइड भी मारे हैं। रॉन्ग साइड से बीच लाइन में चलता है। साइड गाड़ी उठा रहे हो। नहीं हम देख रहे तो डाउन तो किए, हम देख रहे हम रोंग साइड भी मारे हैं। गाड़ी उठाने की जगह नहीं है। हाँ हाँ मार के चल देगा। हाँ, ये बात तो सही, हम देख रहे थे, ऐसा बात नहीं है, इसीलिए तो रख दिए। तो गाइज आंसू का पापा थोड़ा एंग्री हो गया, कुछ ज़्यादा ही एंग्री हो गया आपका पापा। नहीं मारना था ना? नहीं, रॉन्ग साइड में तो सही जगह मारता तो कोई दिक्कत। हाँ रोंग साइड में मार दिया, गलत हो गया ना। नहीं तो गाड़ी नहीं था तब मारे, फिर गाड़ी आया तो रख के साइड हट गया। अभी भी बात कर रहा है। खाली रोड में चलाओगे, स्टैंड करते रहो। जैसे हाँ। गाड़ी रोड हो गया उस रोड। नहीं तो उधर से गाड़ी आ रहा था ना, तो हम रख के फिर साइड हो गए। तो अगला थोड़ी जाने का, मार के निकल जाएगा। हाँ ये बात तो सही बोले आप, सही बोले। वो थोड़ी तुमको देखेगा। जैसे हम उधर से मारेंगे तो चलेगा, लेकिन इधर से मारेंगे नहीं चलेगा। करने का जैसे हाईवे छोड़ेगा, दूसरा रोड में चलाओ। तो गाइस देख रहे हो, धोखा दे रहा। ऐसा कुछ नहीं, तुम चलेगा नहीं तो हम भी नहीं जाएंगे। गाइस और विल्ली मारा जाए क्या, या रील शूट करा जाए? तो गाइस यहाँ जो भी हुआ, अब डायरेक्ट हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं सीधा धुरवा डैम। वहाँ पे स्टंट वगैरह चलेगा, विली जीकेटी से वेट करवाते हैं JSR से। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, सीधा मिलते हैं धुरवा डैम में।